अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में हम बना रहे हैं कस्टर्ड विद सम क्रिएटिव ट्विस्ट, जिसको बनाने के लिए हमें ये इंग्रेडिएंट्स रिक्वायर्ड हैं। सबसे पहले है हमारे पास 2 खाने के चमचे कस्टर्ड पाउडर, 1 कप होल मिल्क, 2 खाने की चमची शुगर, आप चाहें तो अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट ले सकते हैं, थिक क्रीम, क्रश्ड चॉकलेट, क्रश्ड मैरी बिस्किट्स या फिर आप अपनी पसंद के जो भी बिस्किट्स ले लें, एक पैन में मिल्क डालने के बाद हम थोड़े से मज़ीद दूध में हम जो है कस्टर्ड को मिक्स करेंगे। इस तरीके से मिक्स करने से कस्टर्ड के लम्प्स नहीं बनते और इजीली वो डिज़ोल्व हो जाता है मिल्क में। मिल्क में सबसे पहले कस्टर्ड डालने से पहले हम शुगर डाल लेंगे अपनी। जब मिल्क को इस तरह से बॉयल आ जाएगा, फिर हम इसमें डालेंगे अपना कस्टर्ड और इसको अच्छी तरह से मिक्स करते रहेंगे। जब कस्टर्ड इस तरीके से थिक हो जाए, इट मीन्स कि ये रेडी है। फिर हम इसको एक बाउल में निकाल के फ्रिज में थोड़ी देर के लिए सेट होने को रख देंगे। अब असेंबलिंग के लिए हमने ये इंग्रेडिएंट्स लेने हैं। इस तरह से 1 बाय 1 करके हम इनकी लेयरिंग करते रहेंगे और अपना मनपसंद तरीके से इसको डेकोरेट करेंगे।
ब्यूटीफुल यट यम्मी हमारा डेज़र्ट तैयार है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।